हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी दोस्त कंचन और आप सबका स्वागत करती हूं एक और नए व्लॉग में। तो आज का व्लॉग है मेरा इवनिंग रूटीन व्लॉग। मॉर्निंग रूटीन व्लॉग तो मैंने शूट किया था, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो सोचा इस बार एक इवनिंग व्लॉग भी शूट किया जाए। इस व्लॉग में आप देखेंगे कि मेरे शाम में क्या क्या करती हूँ, शाम से लेके रात तक का पूरा मैं अपना रूटीन दिखाने वाली हूँ आप लोगों को। तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए प्लीज़ गाइस। तो अभी शाम के हो रहे थे 5 और मशीन में मैं कपड़े लगा रही थी। होली के दिन के सारे कपड़े ऐसे जैसे तैसे बिखरे हुए थे ना, सब कुछ समेट के ऐसे कपड़े लगा रही थी। बच्चे बाहर खेल रहे थे। मेरा छोटा बेटा माहिर वो बाहर साइकिल चला रहा था मेरी बहन के बच्चे के साथ। तो इस वक्त मैं ज़्यादातर ना शाम को ही कपड़े धोती हूँ, मुझे आसानी होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप में मुझे कपड़े डालना पसंद नहीं है, तो वो कपड़े भी जल जाते हैं, उनके कलर निकल जाते हैं, इसलिए मैं शाम को ही कपड़े डालना ज़्यादा पसंद करती हूँ। शाम हो गई है, मैं कपड़े लगाकर मशीन में छत पे आ गई। देखिए मेरी बहन रहती है ना छत पे, दोनों बैठ के बातें करते हैं। और यहाँ मेरे बच्चे ना नीचे साइकिल चला रहे हैं। आइए आप लोगों को दिखाती हूँ। आरुष कहाँ है खुशहाल? हाँ इधर है मेरा बेटा। क्या हुआ है पुच्चू? कौन आएगा ममता दी? क्या हुआ है? इधर से कौन तोड़ा? कौन तोड़ा बेटा, कौन तोड़ा? सूबी भैया तोड़ दिए हैं। कैसे? सारा गलती सब सूबी भैया ही करते हैं ना। कैसे तोड़े सूबी भैया? गधा भैया नहीं है। कौन भैया है? अच्छा भैया है, तारा रखती। मेरी बहन ना बालों में बहुत अच्छा तेल मालिश करती है। मैं अक्सर उसी से अपने बालों में तेल मालिश करवाती हूँ। वैसे ये तेल नहीं था, एक सीरम था जो स्कैल्प में लगाया जाता है। बायोटिक का सीरम था, मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। हेयर फॉल वैसे एंटी हेयर फॉल था, तो देखिए कैसा है। मैं भी इसे पहली बार ही यूज़ कर रही हूँ, अभी 2-4 दिन ही हुए हैं, तो इसका मैं खास कोई रिजल्ट नहीं बता पाऊँगी। तो यूज़ करके देखती हूँ, आप लोगों को भी बताऊँगी मैं। देखो मेरा पुच्चू, देखो कैसे मेरी हेल्प करता है, देख रही हूँ। हाँ वो तो मैं देख ही रही हूँ। झगड़ा भी करता है और मम्मी से हेल्प भी करवाता है ना पुच्चू? हाँ? कुछ और एक प्लेट दे दो बेटा, कोई सा भी एक दो। शाम को डिनर में मैं आलू का पराठा बनाने वाली थी, तो उसी की तैयारी कर रही थी मैं। ट्राइपॉड ना होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो जाती है। किचन में फ़ोन रखने की जगह सही नहीं मिल पाती कि कहाँ से मैं फ़ोन रखूँ और अच्छी तरह से शूट कर पाऊँ। पर कोई नहीं, अप्रैल तक मैं ट्राइपॉड भी लेकर आऊँगी, तब आप लोगों को ना अच्छे से वीडियो दिखा पाऊँगी मैं। अप्रैल तक मुझे कैसे भी थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। ऐसे आधी-आधी वीडियोज़ दिखाना मुझे भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि आप लोग पूरा ही देखना चाहोगे, ऐसे अच्छा भी नहीं दिखता है। आलू के पराठे का जो चोखा होता है ना, वो मैंने तैयार कर लिया है और ये सब डिश ना इनकी फेवरेट है। मेरे घर में जितना भी खाना बनता है ना,
इनके पसंद और नापसंद को ध्यान में रख के बनाया जाता है मेरे बड़े बेटे के। क्या पूरा पढ़ लिए हो? अरे वाह, मैं पूछूंगी तो सुना मैं, ठीक है। मैं अभी बोलता हूँ, अभी रुक जाओ, थोड़ा एक कर लेने दो ना। गर्मी लग रही है, जाओ उधर बैठो, मैं आ रही हूँ तो बताना। ये रेडी हो चुका है ना पूरा। अब जाती हूँ मैं आटा लगाने, तब बनेंगे पराठे। सब रात का खाना खा चुके थे। अब मैं अपनी अपनी थाली तैयार कर रही थी। मूली मूली छीलकर, मुझे अच्छा लगता है आलू के पराठे के साथ मूली, थोड़ा-सा दही, तो मुझे पसंद है। देखिए मेरी थाली भी बिल्कुल रेडी हो गई है। 2 पराठे लिए, आधी मूली ली और थोड़ी-सी दही। मेरे दोनों बच्चों को ना काफ़ी तेज़ खाँसी हो गई थी, तो मैं दोनों को ऐसे ना होम रेमेडी एक बना के खिलाती हूँ ताकि उनको थोड़ा आराम मिले। वैसे दवाइयाँ भी दे रही थी, लेकिन साथ में ये भी शुद्ध घी में, वैसे तो ये बाज़ार का घी है, लेकिन आपके पास अगर अवेलेबल है तो शुद्ध घी जो घर का घी होता है, उसमें लौंग डाल दीजिए। मेरे दोनों बच्चों के लिए मैं 5 लौंग डालती थी। आपका बच्चा छोटा है तो आप 2 लौंग भी डाल सकते हैं। तो ये बना के लौंग हटा के और फिर वो सिर्फ़ घी जो होता है ना, वो पिलाइए, काफ़ी आराम मिल। तो जब तक वो घी ठंडी हो रही थी, तब तक मैंने अपने बर्तन धो लिए थे। आधे बर्तन मैं पहले ही धो चुकी थी। ये मेरा जो खाया हुआ था ना, वो 2-4 प्लेटें वो धो रही थी मैं। आरुष सो गया है ना? आरुष सारा दिन खेलता रहता है, तो वो थक के पहले ही सो गया था। मैंने उसको नींद से थोड़ा उठाया, फिर उसकी वो दवाई पिलाई, फिर वापस वो बेचारा सो गया। बड़ा बेटा तो मैं जब तक जगी रहूँगी, तब तक वो जगा रहेगा, उसे नींद नहीं आती है। तो मैंने 10:30 हो भी गए थे, तो मैंने उसे दवाई-ववाई खिलाई, वॉशरूम भी एक बार भेजा, फिर उसको जाके अपने बोला कि पापा के पास आप जाके सो। फिर मैं अपना मच्छरदानी लगाने का तैयारी करने लगी। मच्छर बहुत ज़्यादा हैं और मेरे यार को तो एक भी मच्छर रहेगा ना तो उसको काटेगा ज़रूर। इसलिए मैं कभी भी स्किप नहीं करती हूँ, मैं मच्छरदानी हर रोज़ लगाती हूँ।
हे गाइस, तो रात के 10:30 बज चुके हैं और बच्चे भी सो गए हैं। मैं भी जा रही हूँ सोने। ये था मेरा शाम से लेकर रात तक का रूटीन। इसी तरह अपना चेहरा वगैरह धोऊंगी, उसके बाद सो जाऊंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। गुड नाइट।